था आपका 8वीं सोशल चैनल में। आज हम दिखाते हैं आपको शादी पुराने कार्ड द्वारा बहुत सुंदर कैट और किटन, जो आप बना करके घर में सजा सकते हैं और अपने प्रोजेक्ट में यूज कर सकते हैं। दोस्तों, ये था हमारा वेस्ट मटेरियल शादी पुराने कार्ड द्वारा कैट एंड किटन। आपको वीडियो पसंद आया है इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।